क्या आप भी अपनी वीडियो को बोरिंग से एकदम मज़ेदार और वायरल बनाना चाहते हैं? आपने बड़े बड़े यूट्यूबर्स को देखा होगा, चाहे वो फैक्ट वीडियो बनाते हो, रोस्टिंग हो, मोटिवेशन हो, उनकी वीडियो में जो मीम साउंड यानी कि फ़नी डायलॉग होते हैं वही उनकी वीडियो को असली दमदार बनाते हैं। लेकिन सबसे बड़ा डर क्या होता है कि कहीं कॉपीराइट क्लेम या स्ट्राइक न आ जाए। अगर मैं आपसे कहूँ कि एक ऐसी वेबसाइट है जहां दुनिया भर के सारे फनी और वायरल ट्रेंडिंग साउंड इफ़ेक्ट सिर्फ एक क्लिक में मिल जाएंगे और वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी ही खास वेबसाइट की। तो वीडियो को पूरा देखना और चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कर दो। हाँ तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। अब हम आएंगे क्रोम ब्राउज़र पे। और क्रोम ब्राउज़र कहाँ गया? क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद हम इस पे कुछ सर्च करेंगे माई इंस्टेंट। और यह सर्च करने के बाद आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी और इनमें से आप किसी पर भी क्लिक करोगे सब में फ़नी मोमेंटम वाले साउंड इफ़ेक्ट हैं और ये एकदम से कॉपीराइट फ्री भी हैं। तो दोस्तों इन साउंड्स को यूज करना और जो भी आपको साउंड चाहिए उसको ऊपर सर्च कर लेना और आपको वो मिल जाएगा साउंड। जैसे हमने सर्च किया है रुको ज़रा सब्र करो, तो ये हमारे को साउंड मिल जाएगा। आगे देखना नीचे बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट आ चुके हैं और इनमें से आप कोई भी क्लिक कर लेना तो ये साउंड अपने आप बजेंगे। जैसे और दोस्तों आपको इस वेबसाइट का मैं नाम बता दूं तो इस वेबसाइट का नाम है, क्रोम ब्राउज़र पर सर्च कर लेना माई इंस्टेंट और आपको यह लाल कलर से वाली वेबसाइट दिखाई देगी और इस पे आपको यह सभी फ्री में मिल जाएंगे। और अब आप इनमें से जिन पर भी टैप करेंगे ये अपने आप बचेंगे। साउंड इफेक्ट ये देखो, ये देखो तो आपको जैसे ये साउंड पसंद आ जाए और आपको इसे डाउनलोड करना है तो आपको इस पर थोड़ा सा टैप करके रखना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा डाउनलोड लिंक, या तो आप इसको डाउनलोड लिंक से कर लेना। अगर ये नहीं करना चाहते तो आपको ये करना है कि इसको टैप करके रखना और आपको नीचे दिखाई देगा डाउनलोड MP3 और जैसे ही आप इस पर डाउनलोड करोगे तो यह सीधा डाउनलोड हो जाएगा। जैसे मैं आपको एक अच्छा सा कोई डाउनलोड करके दिखाता हूँ। ये देखो ये अब सीधा फाइल डाउनलोड होगी और इसको आप ओपन करके यहाँ से देख सकते हो। और दोस्तों ये पूरी तरह से कॉपीराइट फ्री है और आप इनको यूज कर सकते हो। तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना और ऐसी ही और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना।